ज़बरदस्त गर्मी पड़ रही है। 43 डिग्री यानी 43 डिग्री टेम्परेचर हो गया है। हम आपको दिखा रहे हैं शहर का नज़ारा किस तरह से। आप देखिए कि लोग जो है बेहाल हैं गर्मी से। लोग टोपियाँ लगा के निकल रहे हैं। लोगों ने अपने मुंह ढक रखे हैं। हालांकि लॉकडाउन की वजह से भी मुंह ढक रखा है कोरोना वायरस से बचाव के लिए, लेकिन इसके बावजूद लोग अंगोछा और तमाम चीज़ें जो है मुंह पे लपेटे हुए हैं, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। अप्रैल के महीने में उतनी ज़्यादा गर्मी इस बार नहीं पड़ी थी। मौसम ठंडा था, इसलिए लोगों को राहत लगी थी और लोगों को लगा था कि मौसम ठीक होगा मई का भी, लेकिन आज ज़बरदस्त गर्मी है। 43 डिग्री तापमान होने की वजह से लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं और अभी 2-3 दिन तक इसी तरह से टेम्परेचर रहेगा। मौसम विभाग का कहना है कि शुक्रवार को बारिश होने की उम्मीद है। उससे पहले तापमान में गिरावट नहीं आएगी और लोगों को शदीद गर्मी झेलनी होगी। बरेली से अमृतविचार के लिए कुमार रहमान।